غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سورہ فاتحہ کے دروس کا سلسلہ چل رہا تھا اور بالکل پہلی آیت میں اللہ رب العزت کے لیے تعریف و ثنا کی گئی تھی کہ ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، رب العالمین، اس رب تعالیٰ کی صفات کا سلسلہ تھا کہ وہ رب، وہ اللہ رب ہے، پالنے والا ہے تمام جہانوں کا. پھر دوسری صفت آئی تھی کہ الرحمن، وہ نہایت ہی مہربان ہے. تیسری صفت آئی تھی الرحیم، بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے. مالک یوم الدین، وہ انصاف کے دن کا مالک ہے. اس کے بعد عبادت اور استعانت کا بیان تھا کہ اللہ جس کو ہم رب مانتے ہیں، رحمان مانتے ہیں، رحیم مانتے ہیں، مالک مانتے ہیں، ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں، آپ کے سوا کسی سے کسی کی عبادت نہیں کرتے، آپ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں، آپ کے سوا کسی سے مدد طلب نہیں کرتے. اب مدد مانگنے کے حوالے سے کیا مانگنا ہے تو سکھا دیا تھا اللہ پاک نے. اللہ کے خزانے میں سب سے قیمتی چیز ہدایت ہے. تم رب تعالیٰ سے ہدایت مانگو تو ہم نے اللہ رب العزت کے بتائے ہوئے طریقے مطابق ہدایت مانگی. اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں صراط مستقیم پر چلا دیجئے اور اس پر ثابت قدم فرما دیجئے. اور پھر وہ صراط مستقیم ہے کیا، اس کے بارے میں فرمایا تھا صراط الذین انعمت علیہم، جس کے بارے میں کل بیان کیا گیا تھا کہ ان لوگوں کا راستہ، الذین انعمت علیہم، جن پر آپ نے انعام فرمایا ہے. اور قرآن کی زبانی ہم نے بتلا دیا تھا کہ انعام یافتہ لوگ چار قسم کے ہیں، نمبر ایک انبیاء، نمبر دو صدیقین، نمبر تین شہداء، نمبر چار صالحین. تو بندہ سورہ فاتحہ میں جو دعا کرتا ہے کہ اللہ مجھے انعام یافتہ لوگوں کے راستے پر چلا، تو گویا کہ جن پر دینی حوالے سے یقین اور ایمان کے حوالے سے انعام ہوا ہے، ان کے راستے پر چلنے کی دعا مانگ رہا ہے. اس سے ایک بات کا پتہ چلا، تقلید بھی یہاں سے ثابت ہو رہی ہے کہ اللہ کریم انسان کی رہنمائی کر رہے ہیں کہ بھئی مانگو تو ان لوگوں کا راستہ مانگو جن کو پہلے تم نے کامیاب لوگ دیکھا ہے، جن کی کامیابی کو تمہاری آنکھوں نے مشاہدہ کیا ہے. اور ظاہر ہے جناب، تقلید اسی کو کہتے ہیں نا کہ کسی کی تابع داری کر لینا، نظریاتی طور پر اس کا پیروکار بن جانا. جی، تو فرمایا صراط الذین انعمت علیہم، اللہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تیرا انعام ہوا. اب مزید اسی الذین کی صفت آگے آ رہی ہے. الذین مضافلے ہونے کی وجہ سے، صراط کا مضافلے ہونے کی وجہ سے مجرور تھا، تو اگلی صفت غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. غیری جو مجرور ہے، یہ الذین کی صفت ہے کہ جناب ان انعام یافتہ لوگوں کی صفت کیا ہے، غیر المغضوب علیہم، نہ تو ان پر کبھی تیرا غضب نازل ہوا. غضب یغضب غضبن کا معنی ہوتا ہے غصہ ہونا، غضب نازل ہونا. غیر المغضوب، نہیں غضب ہوا جن پر، الذین غیر المغضوب علیہم، وہ لوگ نہ غضب نازل ہوا، علیہم، جن پر، یعنی مغضوب نہیں ہیں، غصے والے کام نہیں کرتے، اللہ کے غصے والے کام نہیں کرتے. اور آگے وَلَا الضَّالِّينَ، اور نہ ہی وہ گمراہ ہوئے. اللہ ایسے انعام یافتہ لوگوں کے راستے پر چلانا جن پر نہ تیرا کبھی غضب نازل ہوا. وَلَا الضَّالِّينَ، ذَلَّ يَذِلُّ سے ضال اس میں فاعل کا صیغہ ہے اور جمع ہے اس کی، وَالضَّالِّينَ، نہ وہ گمراہ ہوئے. اب مغضوب سے کون مراد ہے، ضال سے کون مراد ہیں؟ مغضوب سے مراد وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے عمل میں کوتاہی ہو، جاننے کے باوجود گمراہی والے کام کر رہے ہیں.
इलम है लेकिन फिर भी गलत रास्ते पर चल रहे हैं, जानते सब कुछ हैं फिर भी बातिल रास्ते का इंतखाब कर रहे हैं जी, और उनको हलाल हराम की तमीज भी है फिर भी हराम के रास्ते पर चल रहे हैं, अदलो इंसाफ को पहचानते हैं लेकिन उसके बावजूद जुल्म का रास्ता इख्तियार किया हुआ है, यह है मौजूद अलैहिम। और इसका मिज़ाक यहूद है, यहूद का इलम दुरुस्त था लेकिन उनके अमल के अंदर कोताहियां थी, अमल उनका जालिमाना था, अमल उनका इंतहाई जनाब बहीमाना था। और तो इस सूरह फातिहा में मांगा गया अल्लाह से, अल्लाह हमें यहूदियों के रास्ते पर ना चलाओ, क्यों? इसलिए कि इन पर तो तेरा कहर नाजिल हुआ है, गजब नाजिल हुआ है, किस वजह से? बदअमली की वजह से। तो मालूम हुआ सूरह फातिहा में बंदा दुआ कर रहा है, अल्लाह मुझे बदअमल ना बनाना, अल्लाह मुझे बेअमली की तरफ ना लगाना, ए करीम मैं तुझसे तेरी पनाह चाहता हूं कि मैं जानने के बावजूद भी हाँ जी बेअमली की तरफ जाऊं, बदअमली की तरफ चलूं, ए अल्लाह। तो गोया आदमी सूरह फातिहा में अल्लाह से अमल की तौफीक मांग रहा है। इनाम याफ्ता लोग कौन है जनाब? जो बदअमल नहीं है। और आगे है वलद्दाल्लीन, ज़ाल से मुराद गुमराह है, और ज़ाल का माना ऐसा आदमी जिसके इलम में ही नजरिए ही के अंदर बिगाड़ हो, मकजूब जिनके अमल के अंदर बिगाड़ है, ज़ाल जिनके इलम में बिगाड़ है, जिनका नजरिया दुरुस्त नहीं है जी, जो पहले दिन से जानते ही नहीं है, ये यूं समझ लो जिनके पास इलम नहीं है। और इसका मिज़दाक कौन है? इसका मिज़दाक नसारा है जी, जिन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हालांकि वो कुरान ने बतलाया है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने आसमानों पे उठाया है जी, उनको वफात नहीं हुई, उनको किसी ने कत्ल नहीं किया, उनको किसी ने सूली पर नहीं चढ़ाया जी, वो फांसी नहीं लगे। और ये बेचारे नसारा ये इस गलत अकीदे में मुबतला हैं कि हमारे पैगंबर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जनाब यहूदियों ने सूली पे चढ़ा दिया था, इसीलिए अपने गले के अंदर भी सलीब डालते हैं जी, क्रॉस का निशान। हमारे यहाँ भी बाद लोग उनको देखा देखी वो टाई पहनना शुरू कर देते हैं, और टाई के अंदर भी होता है ऐसा ही क्रॉस का निशान है जनाब, वो ये एक किस्म का फंदे का निशान है, जैसा कि वो नजरिया था नसारा का कि जनाब यहाँ से यूं गले में डाल के फंदा दिया गया था, तो ये टाई भी वहीं से आई है। और बाद बेचारे भोलपन में ऐसा कर रहे होते हैं। तो ईसाई लोग इस वजह से कि अल्लाह ने तो सच्चा सुच्चा अकीदा दिया था इनको कि जनाब मा कतलूह वमा सलबूह वलाकिन शुब्बिहा लहुम, अल्लाह ने उन यहूदियों ने ना तो हज़रत ईसा को कत्ल किया, कुरान कह रहा है वमा सलबूह, ना उन्होंने इनको फांसी दी है, वलाकिन शुब्बिहा लहुम, लेकिन उनकी शबी बना दी गई थी, उन्होंने हज़रत ईसा जैसे जी शबी को जनाब वो मामला उनके साथ कर दिया था, और इन्होंने समझा कि हमारे पैगंबर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को फांसी दे दी गई, अल्लाह पाक ने तो राफियो का इन्नी राफियो का, अल्लाह फरमाते हमने तो आसमानों पे उठा लिया इसको जी। चुनाचे ये मैंने अर्ज किया था कि जनाब ये गुमराह हैं, गुमराह कैसे? इन्होंने वकालत इन्नसारा अल-मसीह इब्नुल्लाह, इन्होंने कह दिया था ईसा अलैहिस्सलाम तो अल्लाह के बेटे हैं, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, वो अल्लाह जो लम यलिद है वलम यूलद है, जिसकी कोई औलाद नहीं, जो औलाद से पाक है, न वो खुद किसी की औलाद है न उसकी कोई औलाद है, उसके बारे में नसारा बहक गए और इन्होंने कह दिया कि जनाब ईसा अलैहिस्सलाम तो अल्लाह के बेटे हैं। और बाद ने कह दिया सालिसु सलासा, तीन में का एक है जी, अल्लाह ईसा रूहुल कुदस उनमें से एक खुदा है, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। और इस सालिसु सलासा का अकीदा इनको आप भी नहीं समझ में आता है कौन, तीन में का तीसरा जी, तीन में का एक, जनाब इनको भी नहीं पता। तो फरमाया वलद्दाल्लीन, ए अल्लाह मुझे ऐसे इनाम याफ्ता लोगों के रास्ते पर चलाना जिन जो गुमराह नहीं हुए,
जी। और ये गुमराही इनकी इस वजह से है कि इन्होंने ये समझ लिया था कि हमारे पैगंबर को सूली दे दी गई और उसी वजह से ये सलीब का निशान लगाते हैं। चुनाचे जिस दौर में मुसलमान पूरी दुनिया पर फतह पा रहे थे और मुख्तलिफ कबाइल पर, अरब के कबाइल पर मुसलमान हमला करके उनको इस्लाम की दावत दे रहे थे जी, पहले इस्लाम की तरफ दावत देना, अगर आ गए तो ठीक है, नहीं तो हमला कर देना। उस वक़्त हुजूर का ज़माना था, तो हुजूर के ज़माने में मुख्तलिफ कबाइल पर जैसे हमले किए गए, वहीं पर बनू तय पर भी हमला किया गया। बनू तय यह हातम ताई का कबीला यहाँ रहता था और ये बनू तय के लोग ईसाई थे। मुसलमानों ने जब वो इस इलाके में गए तो बनू तय पर हमला किया और वहाँ के लोगों को कैद कर लिया। हातिम ताई की एक बहन भी कैद होकर आ गई और हातिम ताई की बहन कैद होकर आई तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये पहुंची तो ये काफी उम्र की थी, बूढ़ी हो गई थी। इसने कहा, अल्लाह के नबी, मैं बूढ़ी औरत हूं, मेरा कफील, मेरा भतीजा था आदि इब्ने हातिम, वो भाग गया है, वो गिरफ्तार नहीं हुआ और मेरी यहां कोई खिदमत करने वाला भी नहीं है जी, मैं तो ऐसे ही है। हज़रत अली ने इनको कहा कि तुम साथ ही हुजूर से इस आजादी मांग लो कि मुझे आजाद फरमा दे। तो इन्होंने दरख्वास्त की, मैं हातिम ताई की बहन हूं। और हातिम ताई बड़ा सखी आदमी था, कहते इतना सखी था वो आने वाले मेहमानों के लिए, मांगने वालों के लिए अपने घर में भी को भी खाली कर देता था। कई मरतबा ऐसा हुआ है, बहुत बड़ी बड़ी दौलत थी, सब कुछ दे दिया। तो सखी था, इसने कहा मैं अरब के बहुत बड़े सखी की बहन हूं, इसलिए मुझे, मैं बूढ़ी भी हूं, मुझे आजाद कर दीजिए। हुजूर ने फरमाया जा, तू आजाद है। अब ये थोड़ी सी पीछे हटने लगी, हज़रत अली ने कहा तू बूढ़ी है, तेरे पास अपने कबीले तक जाने के लिए कोई सवारी भी नहीं है, तू सवारी भी मांग ले हुजूर से। तो ये फिर आई, आके कहा अल्लाह के नबी, मैं बूढ़ी हूँ, मैं पैदल जा नहीं सकती, मेरा सफ़र बड़ा लंबा है, मुझे सवारी भी दे दीजिए। हुजूर अलैहिस्सलाम ने हुक्म फरमाया इसको सवारी भी दे दी जी, और फरमाया और कुछ चाहिए? कहा खाने पीने, सफ़र लंबा है और पास कुछ है नहीं, जनाब कुछ ज़्यादा राह के लिए भी कुछ दे दीजिए। हुजूर अलैहिस्सलाम ने घेहूँ, गल्ला और ऊँट पर जो चीज़ लादी जा सकती थी, तेल वगैरह, जैतून वगैरह, वो भी दे दिया और साथ थैली एक अशरफियों की भी दे दी। फरमा जाओ। अब ये जब अपने कबीले में पहुंची तो अपने भतीजे आदि इब्ने हातिम से कहने लगी तू भागा फिरता है, खुदा की कसम मुझसे तो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने इतना इज्जत एहतराम वाला मामला किया है, मैं बूढ़ी थी, मैंने कहा मुझे आज़ाद कर दो, मुझे आज़ाद कर दिया, मैं खाली थी, मैंने कहा मुझे सवारी दे दो, मुझे सवारी दे दी, मेरे पास खाने पीने के लिए, सफ़र के लिए कुछ था नहीं, तो मैंने कहा वो दे दो, उन्होंने वो भी दिया, साथ इकराम के लिए अशरफियाँ भी दी। कहा अब इधर उधर ना भाग, अमन और आफियत का रास्ता यही है कि जिस तेरे बाप का डंका बजता था सखावत में, खुदा की कसम ये मोहम्मद अरबी तो तेरे बाप से भी बड़ा सखी है जी, तो इधर उधर भागने की बजाय मोहम्मद अरबी का कलमा पढ़ ले। चुनाचे इसको जब अदी इब्ने हातिम को मौका मिला ना, ये भी मदीने में जाके दाखिल हो गया और मदीना में पहुंचा तो इसके गले में सलीब लटकी हुई थी। सलीब समझते हैं ना, कोई कांटे का, जमे का निशान जी, वो लटका हुआ था। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अदी किधर बहकता फिर रहा है, इस सलीब को उतार फेंको। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को ना यहूदियों ने कत्ल किया था, ना उनको फांसी दी थी, और ये फांसी का, सलीब का निशान, इसको तोड़ दो। हजरत अदी इब्ने हातिम ने उसको गले से निकाला और तोड़कर फेंक दिया रेजा रेजा और कहा अदी उस रास्ते को इख्तियार करो जो तेरे रब के इनाम याफ्ता लोगों का रास्ता है, तौहीद का रास्ता है, जिसमें शिरक नाम की कोई चीज नहीं है जी, वो रास्ता जो ईसा अलैहि सलाम ने रास्ता बताया था जी, के इस रास्ते पर चलो, ये अल्लाह की तौहीद का रास्ता है जी, और उस रास्ते को छोड़ दो जो जनाब तुम्हें बहकाने वालों ने तुम्हें रास्ता दिया है। हजरत अदी इब्ने हातिम ने जी थोड़ी देर सर झुकाया,
सर झुकाने के बाद कहा, अल्लाह के नबी मैं तो हनीफ हो गया हूँ। हनीफ का माना कामिल यकसू होकर मुसलमान होना, मैं इस्लाम को कबूल करता हूँ। और ऊंची आवाज में कहा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। और जो सलीब पहले तोड़ के फेंकी थी उस पे पांव की एड़ी मारकर उसको किरची किरची कर दिया। कहा, इसने मुझे आज तक इस्लाम जैसे अमीन और इस्लाम जैसे अजीम जी मजहब से महरूम रखा है, उसको तोड़ के किरची किरची कर दिया। तो कुरान ने कहा, गैरिल मग़ज़ूबी, ए अल्लाह हमें ऐसे इनाम याफ्ता लोगों के रास्ते पर चला, मग़ज़ूबी अलैहिम, जिन पर तेरा गजब भी नाजिल नहीं हुआ, यहूदी भी नहीं है, वला ज़ालीन, और जो गुमराह भी नहीं हुए, नसारा भी नहीं है जी। और ये नसारा जो गुमराह हुए थे ना, उसकी वजह इन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की सिफात में हद से ज्यादा मुबालगा आरई की थी। हुजूर ने भी फरमाया था, ला ततरूनी कमा अतरतिन नसारा मसीह बन मरियम, फरमाया मेरी तारीफों में ऐसे मुबालगे ना करो जैसा कि ईसाइयों ने मसीह इबन मरियम के ईसा अलैहिस्सलाम की तारीफ में मुबालगे किए हैं जी। ईसा तो अल्लाह के बंदे थे, ईसा तो अल्लाह के नबी थे, ईसा तो अल्लाह के रसूल थे, और इन्होंने इनको अल्लाह का बेटा बना दिया। फरमाया मुझे भी मेरी तारीफ में इतने मुबालगे ना करना कि जिसकी वजह से जैसे ही नसारा ने मेरी अपनी अपने नबी की तारीफ में मुबालगे किए थे जी। चुनाचे बाज़ लोग अल्लाह के नबी की तारीफ में ऐसे मुबालगे करते हैं कि यूं लगता है वो नबी नहीं खुदा है। नबी को खुदा का वास्ता है, नबी रखो, नबी अल्लाह के बंदे हैं, नबी अल्लाह के रसूल हैं। जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तशहुद पढ़ते हैं ना, क्या कहते हैं हर नमाज में, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूँ अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुहु, अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह की मखलूक हैं, व रसूलुहु, और उसके रसूल हैं। और अजीब बात है कि अब्द पहले आया है, रसूल बाद में आया है, क्यों? अब्द का ताल्लुक अल्लाह के साथ है। अब इबादत किसकी होती है? अल्लाह की। रसूल का ताल्लुक मखलूक के साथ है, क्यों? इसलिए कि रसूल ने हिदायत का पैगाम मखलूक के पास लेके जाना होता है। अल्लाह ने हुजूर की अबदियत को पहले बयान किया है, हुजूर की रिसालत को बाद में बयान किया जी। तो यहां पर आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सूरा फातिहा ये मुकम्मल हो रही है, और इस सूरा फातिहा का तर्जमा तो हम सबको आना चाहिए जी। पहली आयत थी अल्हम्दुलिल्लाह, सारी तारीफें अल्लाह के लिए हैं। आगे चार अल्लाह की सिफतें बयान की गई थी, रब्बिल आलमीन, जो सारे जहानों का रब है। दूसरी सिफत अर रहमान, जो नहायत रहम करने वाला है जी। अर रहीम, बेहद मेहरबान है। मालिक यौमिद्दीन, इंसाफ के दिन का मालिक है। ये तीन अल्लाह की सिफात आई थी। जिस अल्लाह की सिफतें इतनी बयान की, अब उसको मुखातब करके दरख्वास्त कर रहे हैं, इय्याका नाबुदु, ए अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं, व इय्याका नस्तईन, तुझ ही से मदद मांगते हैं, तेरे सिवा किसी से मदद नहीं मांगते। सिरात इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, मदद क्या है? हमें सीधे रास्ते की हिदायत अता फरमा दे। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, राह रास्त की हिदायत अता फरमा दे। सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों का रास्ता, अनअमता अलैहिम, जिन पर आपने इनाम फरमाया है। और जिन पर इनाम फरमाया कितने लोग हैं? चार, नबी, सिद्दीक, शहीद, साले, और आगे गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम वलद्दाल्लीन, न वो कभी गुमराह हुए, न वो उन पर कभी गजब नाजिल हुआ, और न ही वो गुमराह हुए। ये यूं कह सकते हैं, ये सिफत है अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम की, और ये हाल भी है। बाज़ नुस्खों में गैरल मग़ज़ूबी, रा पर नसब पड़ा गया है, उस सूरत में ये अल्लज़ीना से हाल है, मतलब ऐसे इनाम वाले लोग इस हाल में कि उन पर ना तेरा गजब नाजिल हुआ, ना वो गुमराह हुए। और सूरह फातिहा के बाद आखिर में आपने देखा होता है आमीन लिखा होता है, लिखा होता ना, तो इंशाल्लाह कल आखिरी दर्स सूरह फातिहा का आमीन के बारे में कहेंगे कि आमीन क्या है, मतलब क्या है आमीन का, आमीन का हुक्म क्या है, और आमीन का माना क्या है,
और आमीन का नमाज में जी ऊंची और आहिस्ता आवाज़ में पढ़ने का हुक्म क्या है, इसके बारे में इंशाल्लाह कल तफसील से अर्ज़ करेंगे। अल्लाह करीम हम सब को कुरान करीम की दौलत को समझने की नसीब तौफीक नसीब फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।